ये जो मैच है कमजोर दिल वालों के लिए नहीं रहा, ये जो मैच है कमजोर दिल वालों के लिए नहीं रहा, क्योंकि शुक्रिया इस काम के उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला हमारी और इन बच्चों इसके लिए अपील दोनों टीमों के पास 4-4 पॉइंट टाई को कम करने के लिए हमने ये टाइम मैच यहाँ पे लगाया, क्योंकि आपको एक मौका हमने दिया ताकि आपको टैलेंट दिखाने का मौका मिलेगा। जो अच्छी टीम होगी वो जाएगी स्कूल में। ये यंग जनरेशन कबड्डी का फ्यूचर इनको तैयार कर रहे हैं। तो पहली रेड ये नतों की तरफ से आप अपने टीम के लिए आप पहली रेड मूसा के कोर्ट में पहली रेड तुषी की तरफ से नतुषी की तरफ से पहली रेड किस नंबर वाले पहले ही गलत किया और एक बात ये भी बात बीच में यहाँ 2 और जाए 30 सेकंड की रेड 4 स्ट्राइक पे गए थे और इसके साथ ही रेडर अगर हम बात करेंगे यहाँ आबिद आए हैं, इसको जरूर वाटर है वाटर वॉल यहाँ जरूर टक्कर के बाद सेंटर के करीब आए थे। आज लेफ्ट से बाहर जाएगी थी, लेफ्ट से बाहर जाएगी थी, इसलिए ये बड़ा पंगा नहीं लेना चाहते आए और इसी बीच इसके बाद उसने और इसके साथ ही रेडर लेकिन अभी तक हाँ देखने को नहीं मिला। पॉइंट के लिए अपील की थी लेकिन इसे आप बड़े चला वही टीम होने की मैंने होती है। इसका बहुत बढ़िया क्या है इससे आपका 2 आ जाए आज मैं तो सुन रहे हैं क्योंकि अभी तक नाकाम और यहाँ बहुत अच्छा कैच और इससे भी बहुत बढ़िया जल्दी क्योंकि एक बार और इसके साथ ही बहुत बढ़िया
खुश हो रहे हैं ले पंगे में। अब बड़े बड़े पंगे हुए आगे, क्योंकि कल जो है कल महामुकाबला होने वाला है नोबरा ग्रीन और इसके साथ ही बहुत ही बढ़िया आएगी। इसके बाद छोड़ दीजिए, जिसू होगी छोड़ दीजिए मौसा पे। यहाँ देखना होगा कि क्या करेंगे अपने टीम के लिए। अब इससे आपको कैसी पोजीशन से हटाया गया और वहां पे बहुत बढ़िया पॉइंट की डिफरेंस को कम करते हुए मूसा 29 पॉइंट, नुतुसु 27 पॉइंट। काफी टक्कर चल रहा है। बीच में निकलना चाहते थे। एक पॉइंट के लिए मूसा के पास है, लेकिन खतरा अभी मंडरा रहा है क्योंकि दो ही कोर्ट में है।